नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे अंसारी जॉब चैनल में। आज मैं एक लेटेस्ट अपडेट यानी कि लेटेस्ट रिजल्ट के साथ हाजिर हूँ और वो जो है यूपीएसएससी जूनियर असिस्टेंट का जो टाइपिंग टेस्ट 2016 का जो हुआ है उसका रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। और अब उन सारे कैंडिडेट का इंटरव्यू होने वाला है। तो ये इंटरव्यू कब होगी, कैसे होगी, कहाँ होगी, और साथ ही मैं आपको रोल नंबर भी उन सारे कैंडिडेट का दिखाने वाला हूं जो इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, पहले भी आवश्यक सूचना में आपको क्या कहा जा रहा है कि आयोग के विज्ञापन संख्या 26 2016 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक यानी कि सचिवालय प्रतियोगिता परीक्षा 2016 के अंतर्गत निदेशक प्रशिक्षण एवं सेवा योजन उत्तर प्रदेश लखनऊ आदि विभागों के नियंत्रणाधीन कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपि के कुल रिक्त 536 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर द्वितीय चरण की टंकन परीक्षा हेतु 4264 अभ्यर्थी अहर पाए गए थे। तो देखिए दोस्तों, 526 पदों के लिए ये वैकेंसी निकाली गई थी और रिटन एग्जाम में 4264 कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए टाइपिंग टेस्ट के लिए। और द्वितीय चरण जो था वो टाइपिंग टेस्ट था और द्वितीय चरण की जो टंकन की परीक्षा है वो हुई 13 जनवरी 2021 से 23 जनवरी 2021 के बीच में आयोजित की गई थी। अब देखिए, आयोग द्वारा अंककारी प्राकृतिक टंकन परीक्षा में कुल 1384 अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। इनको इंटरव्यू के लिए चयन किया गया है 2384 अभ्यर्थियों का और अगले चरण साक्षात्कार हेतु घोषित किया गया है। इस परीक्षा में 581 अभ्यर्थी असफल तथा 599 अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे हैं। इस टंकन परीक्षा में दोस्तों चयन के अगले चरण हेतु अहर पर्चियों का साक्षात्कार, देखिए जो भी कैंडिडेट क्वालिफाइड है टाइपिंग टेस्ट में उनका जो साक्षात्कार है वो 31/8/2021 को आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। जिनके संबंध में विस्तृत कार्यक्रम एवं प्रवेश पत्र जारी किए जाने के संबंध में आवश्यक सूचना यथासंभव आयोग की वेबसाइट पर पृथक से प्रकाशित की जाएगी। तो देखिए 21/8/2021 को इनका जो इंटरव्यू है वो प्रस्तावित है दोस्तों। इसके लिए जो सूचना है आपको इस आयोग की वेबसाइट पे मिलेगी और इसके लिए आपको आयोग के वेबसाइट को रेगुलर विजिट करते रहना है, तभी आपको पता चलेगा कि 31/8/2021 से पहले एडमिट कार्ड आता है कि नहीं या 31/8/2021 के बाद इसका इंटरव्यू होगा। तो इसके लिए आप आयोग की वेबसाइट को रेगुलर विजिट करते रहिएगा। चलिए अब रोल नंबर आपको दिखाते हैं उन सेलेक्ट कैंडिडेट का, ताकि आप हमारे वीडियो के माध्यम से भी अपना रोल नंबर चेक कर सकें कि आप साक्षात्कार हेतु यानी कि इंटरव्यू हेतु क्वालिफाइड हैं कि नहीं। तो देखिए दोस्तों, ये सारे रोल नंबर हैं जो इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हो चुके हैं। मैं स्लो मोशन में चल रहा हूं ताकि आसानी से आप अपना रोल नंबर चेक कर सके, मिला सके। अब आपको किसी भी वेबसाइट पे जाने की ज़रूरत नहीं है, बस अंसारी जॉब चैनल पे आइए और वहाँ अपना रिजल्ट का PDF एकदम देखिए वीडियो के रूप में दोस्तों। तो ये रहा उन क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के रोल नंबर, देखिए। आप आसानी से हमारे वीडियो के माध्यम से भी अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, 14 पेज में रिजल्ट है और ये 1200 कितना कुछ कैंडिडेट का ये लिस्ट है। तो देखिए आशुतोष मोहन इसके सचिव हैं, उनका देखिए यहाँ पे सिग्नेचर और ये मोहर। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।